बंदे हाई करते हुए सब्सक्राइबर अपने। गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल @BlackHorse7514। तो कैसे आप सब लोग, होप आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस जैसा कि आपको पता ही है कि कल की मेरी बाइक की क्लच प्लेटें हो गई हैं ख़राब, उड़ गई हैं क्लच प्लेटें इसकी। तो आज जाना हमने सर्विस सेंटर, तो अभी वहीं जा रहे हैं सर्विस सेंटर, मैं और लक्की को आगे से पिक करना है बस। सर्विस सेंटर में चलते हैं फिर देखते हैं क्या माहौल रहता है, क्या बताते हैं वो कि क्या क्या हुआ है इसका। मुझे तो अभी तक यही लगता है कि बस इसकी ये क्लच प्लेटें हो रही है, बाकी वो बताएंगे क्या क्या हुआ है। तो हल्की हल्की सी बारिश हो रही है, ये देखो गाइस, हल्की हल्की सी बारिश हो रही है, चेक करो गाइस। तो चलो गाइस जल्दी से चलते हैं लक्की के पास, तो वहाँ पे मिलते हैं सीधा आपको लक्की के पास। गाइस ये देखो लक्की आगे हेलमेट लेके आ रहा है बेचारा, ऐसे जैसे स्कूल जा रहा होता है कहीं घूमने। बैग बोरी बिस्तर बेचारे ने ऐसे वो करके रखा हुआ कि जैसे मतलब कि ये कहीं दूर जा रहा है। चलिए गाइस हम यहाँ से निकल के अभी चलते हैं सीधा इसके सर्विस सेंटर। तो वहाँ देखते हैं कि क्या माहौल बनता है, क्या क्या बनता है, कि क्या क्या डलना है इसमें, क्या क्या नहीं डलना है। तो गाइस अभी इसको थोड़ा धीरे धीरे लेके जाना पड़ेगा। गाइस ये चेक करो, मैं रेस फुल दे रहा हूँ तो देखना क्या आएगा। अभी ये देखो बिना क्लच पकड़े हुए रेस दे रहा हूँ, देखो ये देखो ये अपने आप ही आवाज़ करे जा रहा है। रेस ही सिर्फ इसकी आ रही है ज़्यादा, यही सीन है गाइस, क्लच प्लेटें उड़ गई हैं इसकी। तो अभी यहाँ पे थोड़ा रश है, करते हैं पार। काश हमारी बाइक सही होती तो गाइस हम अभी इसको 2 मिनट में मतलब कर देना पार, पता भी नहीं चलने देता कि कब यहाँ से निकले। चलो क्या करना है, ये भी एक ख़राब घड़ी होती है ये, जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, ये सुना ही होगा आपने। तो गाइस अभी हम पहुँचे हैं कुंजवानी। वो चेक करो गाइस, ट्रैफिक वाले आगे खड़े हैं, आर्मी वाले भी हैं, वो देखो ट्रैफिक वाला इस साइड है, हमने इस साइड जाना है। ये चेक करो गाइस, देखो पहली बार ऐसा हुआ कि धीरे धीरे बाइक लेके जाने पड़ रही है 30 पे। ये देखो जैसे रेस दूंगा ज़्यादा, ये देखो ये क्या आवाज़ करने लग जाती है। सब सोचते मोटो व्लॉगिंग करना आसान होती है, देखो आपके सामने ही है, देखो ये आसान है करना क्या। देखो गाइस आज हमसे तेज स्कूटी वाले जा रहे हैं, क्या क्या दिन देखने पड़ रहे हैं गाइस। बंदे हाई करते हुए सब्सक्राइबर अपने। तो गाइस सीन अभी कुछ ऐसा हुआ कि हमें आने पड़ रहा है डिगियाने वाली साइड से, क्योंकि वहाँ से रास्ता था बंद दूसरी साइड से, तो इसलिए हमें डिगियाने वाली साइड से आना पड़ रहा है। कहाँ से, यहाँ से है रास्ता, शायद यहाँ से भी है रास्ता, हम यहाँ से जाएंगे। ये देखो गाइस यहाँ से है रास्ता, मेरे को जैसे कि पता था, क्योंकि एक बार मेरे यहाँ पे पुलिस वाले लगे थे मेरे पीछे, मैं इसी रास्ते से भागा था। बाइक मगर मेरे पास दूसरी थी, ये बाइक नहीं थी। ये चेक करो गाइस, ये गाइस ये शमशान घाट। यहाँ पे एक लास्ट दिन तो हमारा यहीं पे हुआ गाइस, एक ना एक दिन गाइस आप सबको मतलब कि हमें सबको एक दिन यहाँ पे आना ही आना है, तो क्या कर सकते हैं गाइस। तो गाइस डोगरी में एक कहावत है, ज़िंदगी दा मान नहीं करना, लास्ट जगह यही है। तो गाइस मैं वही बोलता हूँ। अभी गाइस ये रॉन्ग साइड से जाना पड़ रहा है। अरे भाई जल्दी चल यार, क्या यार, ये कौन सा शोरूम है, यही है। तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हम इधर, यहाँ से चलते हैं अंदर। ये देखो गाइस पहुंच चुके हैं बजाज के शोरूम के पास, ये रहा अंदर सर्विस सेंटर। तो गाइस लेके चलते हैं इसको अंदर, यहाँ से, यहाँ ऑटो भी खड़े हैं। ओह यहाँ तो बड़ा रश है। तो गाइस पूछते अभी इस बंदे को क्या क्या सीन है क्या नहीं। ये देखो गाइस कितनी पल्सर लगी है इधर।
चेक करो गाइस। आरसी तो मैं साथ में रखता हूँ भैया। पल्सर RS 200 की क्लच प्लेटें उड़ गई हैं। क्लच प्लेटें आगे ठीक है। सो गाइस ये है इनका स्टोर शायद। तो गाइस लकी कर रहा अभी इनसे बात। तो गाइस ये इतने खड़ूस लोग हैं कि ये सामने अपने बंदे को ये देखते ही नहीं है कि हमारे कस्टमर को सर्विस प्रोवाइड हो रही है, नहीं कहते वेट करो। ये देखो रिव्यू दे रहा लकी यहाँ का। रिव्यू का बहुत ही बैड सर्विस है। ये ठीक हो वो देखो करा देगा अपना अभी नहीं आया। आज तो भाई दूसरे भाई की यार वो लकी कर रहा बातें और भैया ने बोला वेट करने के लिए वहाँ पे आगे। तो हम बाहर कर रहे हैं वेट अभी थोड़ा। ये राहुल की हेलमेट मेरे पास है और मैं कर रहा हूँ इसकी हेलमेट से व्लॉग। तो अभी हमने बुलाया ये वाले अंकल है जो ये चेक करेंगे बाइक को क्या सीन हो रखा है। तो गाइस ये देखो ये अंकल चेक करेंगे अभी। ये देखो राहुल तेरी बाइक लेके भागे। राहुल तेरी बाइक लेके भागे अंकल। वो तेरी राहुल ये बाइक लेके भाग जाएगी। ये सुनने के लिए मिलेगा कि किसी क्लच पे टूट गई है। तो गाइस अंकल ने कह दिया हुआ है कि क्लच प्लेटें उड़ गई हुई है सच में। इस बाइक की सर्विस हो रही है अंदर। मैं और लक्की अभी जा रहे हैं टपरी पे। वो सामने रही टपरी दिख रही थी आपको। लक्की तगड़ा सुट्टेबाज है और सुट्टा मारने जा रहा है वहाँ पे। ये देखो गाइस सिर को खुजा रहा है भाई। ये देखो टपरी पे हमें कोई नहीं मिला, बस हमें एक चीज़ मिली है नेवला कूली आशिकी आशिकी। चलो गाइस वापस चलते हैं अंदर। लक्की क्या वो यहाँ क्यों सो रहा है? तो लक्की कहाँ सो रहा है? तो गाइस देखो लक्की कहाँ लेट गया फिर से। वो चला रहा है फ़ोन में, क्या देख रहा है? वो देखो क्रेजी मीटर मेरी वाली वीडियो देख रहा है। ये लक्की कहाँ मानता तो। फाइनली गाइस अभी सर्विस करा ली है। इसकी जो क्लच प्लेटें डालनी थी वो भी डला ली है। तो ये खर्चा हुआ लक्की बता। ये देखो गाइस ये इतना मोटा खर्चा हो गया हुआ है। अभी एक पेज पीछे भी है। तो गाइस ये मेरा यहाँ पे बिल्कुल रुकने का मन नहीं है। यहाँ पे बेकार सर्विस करते हैं और बेकार माँ इनका सिस्टम है पूरा। कभी इनका सिस्टम हैंग हो जाता है, कभी कुछ होता है इनका। जल्दी यहाँ से निकलने का मन है बस, और कुछ नहीं है। ये माँ बेकार सिस्टम है इनका पूरा। गाइस अभी हम पहुँच चुके ग्रेटर कैलाश। ये देखो ग्रेटर कैलाश, यहाँ ट्रैफिक वाले भी होते हैं। वो देखो मैंने कहा था मैं, वो देखो कर रहे हैं चलान उसका, ट्रक वाले का बेचारा उसका चलान। ये देखो इधर भी हर किसी का चलान कर रहे हैं। ये नहीं मानते भाई किसी को, जो भी आए काट दो चलान। ठीक है लक्की बाय फिर। तो गैस लक्की को छोड़ दिया अभी घर पे। तो गैस जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि बजाज वालों का किसी से बात करने का तरीका उनका अच्छा नहीं है। सर्विस वाले भैया अच्छे थे, बस जिन्होंने बाइक सर्विस की मेरी वो अच्छे थे। बाकी जो उधर बिलिंग वगैरह कर रहे थे वो मतलब ऐसे ही, उनको मतलब कि कोई भी बात बोलो ना भैया बिलिंग करा दो, ये करो वो करो, बैठो ना ये करो वो करो ऐसे करो, वो भी मतलब कुछ भी मतलब। अब मैं तो नहीं जाऊँगा भाई इस बजाज वाले शोरूम पे, बाहर से करवा लूँगा इसे सर्विस, वहाँ नहीं जाऊँगा। या किसी और शोरूम में चले जाऊँगा, ये सतवारी वाले बजाज में नहीं जाऊँगा। बहुत बैड एक्सपीरियंस रहा मेरा वहाँ का।
तो गाइस ऐसा था मेरा कुछ आज का ब्लॉग। होप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं हम आपसे अब नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू, टेक केयर। ਅਸੀਂ ਰਹਿਰ ਪੀਸ ਨੇ ਮੌਲ ਨਹੀਂ ਸਦਾ ਬਾਕੀਆਂ ਚ